दोस्तों आज मैं आंगन में आते ही सबसे पहले गौरैया बर्थडे के लिए एक बॉक्स लगाया, क्योंकि एक बॉक्स कम पड़ रहा था, इसलिए मैंने इनके लिए एक बॉक्स और लगा दिया। इसके बाद फिर मैं आ गया मिनी जू में, और मिनी जू में आते ही टिमटिम रानी को देखी कैसे दो पैरों पर खड़ी होकर मुझे देख रही है। फिर मैंने इन रैबिट का केज खोल दिया और सभी के सभी एक एक कर बाहर आ गए। इन दोनों माओ के देखिए अपनी प्यारे प्यारे बच्चों को दूध पिलाने के लिए यहाँ पे आ गए। दोस्तों आप लोगों को पता होगा जो केज यहाँ पर लगा हुआ था वो मैंने यहाँ से निकाल कर यहाँ पे लगा दिया है। दोस्तों आज का ये प्यारा सा ब्लॉग आपको अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब कर लेना।